कल रास्ते में गम मिल गया था। Iba, dame por targeting aircraft, but involving the third company. जो Targeting सिर्फ aircraft bearing मेरा 120 reach 100 kilometers heading east at 850 knots. सिर्फ मेरा उसे क्यों खो दिया। हाँ वो आँखें जिन्हें मैं चूमता था बेवजह, प्यार मेरे लिए क्यों मैं बाकी ना रहा। Good luck to Iba. हम नवा मेरे, तू है तो मेरी सांसें चली।